जदि आप निज घर पर एक भल फ्रिज किनापी चाहूँगी ता भी सस्तार बा आपण घरे फ्रिज खराब हो जाए किंतु बार बार बनाऊँ पैसा खर्च कर 2000 3000 2000 3000 बनवा छाड़ू कारण सस्तार मिलूँ फ्रिज तो आपण मैंने चाहिए बर्तमान फ्लिपकार्ट सस्तार 50% ऑफ फ्रिज किनीपारे मात्र 10 ରୁ 12,000 टकर फ्रिज आरंभ हो जाए सिंगल डोर फ्रिज आपण मैंने एलजी किनीपारे व्हिलपुल किनीपारे टाटार किनीपारे विभिन्न ब्रांड्र आपन को हायर किनीपारे 12 ରୁ 13,000 टकर फ्रिज आरंभ हो गोटे गोटे फ्रिज 10,000 टकर बर्तमान आरंभ हो जाए सिंगल डोर वाला मुझे सिंगल डोर वाला फ्रिज किनले मिनिमम 10,000 12,000 आरंभ 14,000 16,000 भर आपण मैंने बहुत टॉप लेवल फ्रिज पाइपर तो जदि आपण डबल डोर किनिया चाहूँगी फ्रिज ताले मिनिमम आप 22,000 ରୁ 24-25,000 देले आपन डबल डोर फ्रिज किनीपारे बर्तमान अधा दर में चलती किनिया चाहूँगे स्क्रीन लिंक अच्छी जाई चेकआउट करूँ। थैंक यू।